Is it Kashish? Yes, sir. Very good. Very good, Kashish. Okay, we'll be going for U by V method students. Absolutely correct. So we'll be going by U by V method students. That's correct. So U by V method ke liye agar tum jaate ho students, please pay attention. We are doing page number 38. Section 2. Question number 11. Calculus. Okay, students. And the question is, y is equal to x upon 1 minus cos x. Those students who have joined in, new students, did you get your books, students? Books miliye tum logo? Calculus wagere ki? Yes, sir. Okay, fine. So please keep it open in that case. अगर बुक नहीं है तो वो सेंटर से ले लेना और सेंटर इंचार्ज को पूछ के ले लेना. अगर सामने पीडीएफ हो तो पीडीएफ खोल के रखना, सो दैट यू कैन बी लुकिंग इनटू इट वेरी प्रॉपरली. ओके, एनीबडी कैन आंसर स्टूडेंट्स. आई वांट टू डिफरेंशिएट वाई विद रिस्पेक्ट टू एक्स. देयरफॉर व्हाट एक्जेक्टली डीवाई बाय डीएक्स? सिंपली वी विल बी गोइंग फॉर व्हाट, यू बाय वी मेथड. यस, एनीबडी कैन गिव मी द फार्मूला सर? कैन आई? यस, बोलो सर. कीपिंग वी कांस्टेंट. Very good. Differentiating u by dx. Okay, keeping minus, differentiating du by dx. Minus keeping u constant, differentiating v by dx. Okay, that is du by dx upon? Upon v square. Very good, students. ये तुम्हारा formula है. और ये formula हम यहाँ पे, इसको हम लेते हैं अभी u, और ये पूरा जो term है ना students, इसको हम लेते हैं v. ये students. So now in this case, if I happen to go for, it's 1 minus cos x, differentiating dx by dx, minus sign, x constant, differentiating 1 minus cos x by dx upon v square, so 1 minus cos x the whole square. Students, kya ye clear hua sabko? Is this clear to all of you all? Yes, sir. Okay, now can you solve it, students? Students, the baki sare students kahan pe hai? Just 19 students. What about the rest of them? Sir, college lectures are also there, no? So I think they are being there. College lectures, TV Bhatia? Yes, sir. Is it? So tum log ne bataya ki nahi? College lecture is at 10:30 a.m. Not now. कितने बजे 10:30 हुआ? Yes sir, IT का lecture. और 10:30 से कितने बजे तक होता है तुम्हारे college lectures? सर आज first lecture है IT का. अच्छा 10:30 बजे है? Okay. Okay. Now can you solve this one, students? बोलो कैसे करोगे अभी आगे? बोलो. 1 माइनस कॉस एक्स. ये तो कैंसिल हो जाएगा. वन माइनस एक्स, ये क्या होगा? साइन एक्स. जीरो. जीरो माइनस साइन एक्स. अच्छा, सो डिफरेंशिएटिंग 1 बाय डी एक्स माइनस डिफरेंशिएटिंग कॉस एक्स बाय डी upon 1 minus cos x the whole square. So it's 1 minus cos x, students, minus x
differentiating constant term student is always zero. What is differentiating cos x? What you said it? Minus sin x. Absolutely correct. Upon 1 minus cos x the whole square. So what's the final answer? 1 minus cos x. This is minus into minus will be plus, plus into minus will be minus x sin x. Agreed? Upon 1 minus cos x the whole square. This is your answer. So is it clear to all of you all? Yes. Vinesh, Rashi, samajh mein aa raha hai? Amira? Huh? Vinesh, Rashi, Amira, kuch samajh mein aa raha hai? Okay, you are able to understand. That's a moment. See one thing students, those who are joined in new, मैंने क्या किया मतलब मैंने formulas use किया है. एक तो पहले तो ये वाला formula था, okay? और फिर हम लोग differentiating constant terms कभी होते नहीं है तो हमेशा उसको zero लेते हैं. Constant terms को हमेशा we cannot differentiate to zero और differentiating cos theta will be minus sin theta, तो minus into minus will be plus, plus into minus will be minus. Students, ये पूरा formulas related है. Are you getting it? So the formulas also are given into your book students and they're given on page number students. Agar tum dekhoge page number, they're given on page number 28 ke formulas diye students. Agar chaho to likh lo, ye sare formulas aane chahiye. Page number 27, page number 28 mein agar ye formulas tumhe aa gaye, sare problems tum solve kar sakoge. Okay students. Again, please go ahead with the next one, students. 14th question. I'll put on the 14th question. Students, jiske paas wo book nahi hai, please look over here. This is the 14th question, students. Given to you is what? Y is equal to sin x upon x plus x upon sin x. Agreed? I want to solve this. Abhi main nahi bataunga. Tum hi karna, tumhe karna. And one who finishes, please raise your hand. Is this clear, students? Oh, Vishal has already done. Yes, sir. Batao, kya kya kiya tumne ye question ke liye? Hello, sir. Haan, boliye. Sir, question rule use kiya. Question rule, yani dono taraf question rule use kiya. Yes. The students, Vishal has used quotient rule on the left hand side or right hand side mein bhi yani usne ye formula use kiya. Ye tumhara u hoga, ye tumhara v hoga, yahan pe ye tumhara u, ye tumhara v. Please jo naye students hai abhi please isko exactly ye form mein leke aao left hand ye dono terms ko aur tumhe sirf main ye bolunga differentiating sin x will be plus cos x. Try to get an answer. Even the students who are not able to get it, please. Even Kashish also has finished it. Students, क्या मैं ये इरेज कर सकता हूँ, ये सोल्यूशन इरेज कर सकता हूँ? Students, can I erase this? No, sir. Wait. Very good. Yes, Anira, good. ऐसा बोलना चाहिए कि सर इरेज मत करो, इरेज करो, that's what, it's good for you. सर इरेज कर दो. ओके.
Yes, students. Anybody who wants to answer for the students? Sir, direct answer. No, no. Just give me the steps. Divide by dx. So using quotient rule on both the sides. दोनों में quotient rule. Okay, so this is u and this is v. So what will do? Keeping x constant, differentiating. Sine x. And then minus sine. Keeping sine x constant, differentiating. Upon denominator square. Agreed. यही formula use कर रहा हूँ students. अभी ये formula को erase कर देता हूँ मैं अभी. Hope that you have got the formula. Now students, further at what exactly b plus sine x constant differentiating x by dx minus x constant differentiating sine x by dx upon v square. What is v square over here? Sine x the whole square. Students, kya ye clear hua sabko? Is it clear? Yes, sir. The rest of the students, Vishal is saying it, yes. What about Anuj, Dhruv, Dilsha? What about you, Labdi, Nilufar, Om, Poneri, Prachi, Yash? Understood, sir. Okay, fine. Avinash, sir, students aaj less kyu hai? Bol rahe कि दे आर सेइंग इट करके कि कुछ कॉलेज है. हाँ सर, पर वो तो 10:30 से. हाँ यानी यार, लेकिन बच्चे तो अभी से ही, यानी उनका पहला लेक्चर, यानी आई डोंट नो व्हाई दे आर नॉट. नहीं ठीक है, मैं अटेंडेंस लेकर मैं सबको कॉल कर लूंगा, पर वो तो 10:30 का टाइमिंग कॉलेज है. बात सही है, तो 10:30 का टाइमिंग और कॉलेज थोड़ी वो तो वो भी ऑनलाइन है. मिस करेंगे, ये इम्पोर्टेंट कॉन्सेप्ट है. मिस हो जाएगा वापस, फिर डाउट्स वगैरह फिर क्लियर नहीं होगा उनके ऊपर. इम्पोर्टेंट पार्ट है. पेरेंट्स से बात कर लूंगा. ओके, अभी अटेंडेंस ले लेता हूँ, उसके हिसाब से कॉल कर लेता हूँ. कुछ एक मान लो कि यहाँ से सब 5-6 बच्चे तो सीडी बैच में चले गए. अच्छा, फाइन. हाँ, थोड़ा बहुत वो भी है. वो सारी चीजें देख कर मैं आपको बता भी देता हूँ कि एक्चुअली में कितने एब्सेंट है. Okay, fine. Okay, students. So let us go for this. Students, dy by dx is equal to x differentiating sine x by dx minus sine x dx by dx. So now when you look into it, students, yahan pe it will be x. What is differentiating sine x, students? Cos x. Cos x, absolutely correct. Minus sine x, as that is, dx will get cancelled. The whole upon x square, students. Then plus, this will be sine x. Dx is getting cancelled, students, minus x into. What is differentiating sine x over here also? Cos x. Very good. Sine x the whole square, can I say it is sine square x, students? Is this clear? Yes, sir. Okay. Now suppose if I want to solve further, what I'll do? How do I go about this further? Abhi aage kya karenge? So here in this both of there are two common things, x cos x minus sin x, so taking them very common. Very good. Yani tumhe dekho, agar tum dhyan se dekhoge na students, to tumhara numerator mein there is the terms are almost identical. Yahan pe dekho x cos x minus sin x, yahan pe sin x minus, so tum kya karo, x cos x students minus sin x upon x square you take it. Okay. Now what I'll do, I'll try to remove minus sign outside. Friends, I'm keeping in minus sign outside. If I happen to go for minus sign outside, so bracket mein kya hoga? Answer suno students, x cos x minus sin x upon sin square x. Kya ye clear hua students? This is simple math which I'm trying to put forward, students.
Just now Kashish said it ki there is some similarity, there is some common in the numerator, the terms. Lekin signs match nahi ho rahe. Now what did I do? I have matched the signs also. And now look at this. Is it x cos x with positive sign? Yes. Is it sin x with negative sign? Yes. Simply hum kya karenge? Plus into minus, minus ho jayega. So can I say this becomes x cos x minus sin x upon x square minus x cos x minus sin x upon sin square x. Since can I remove numerator common? X cos x minus sin x into bracket 1 upon x square minus 1 upon sin square x. Is this clear to all of you all? Yes, clear to our students. Please, the rest of the students. Kashish is saying it. Yes. Pakistani students. What about the rest of them? Yes, sir. Clear. Yes. Okay. Yes, sir. Unesh. Unesh, pata chal raha Unesh? Yes, sir. Okay. So, hum. What about you? So, hum. Shyam. Rakshanda. So, hum. Yes, sir. Yes. Okay. Rakshanda. Paneri, yes. Prachi. Okay. Can I erase this kar sakta students? Can I erase, students? Yes, sir. Okay. Tejas, are you there, Tejas? Tejas, late entry queue. Ah, Tejas? Tejas, why are you late? This is what it is. In spite of asking them to unmute, they are not unmuting themselves. Okay, students, the next one. Now, this is a good question. Students, ki acha wala question hai. I'm speaking about question number 19. Y is equal to 1 by 4 tan raised to 4x. Tan raised to 4x, students. Anybody? Sir, chain rule. Very good. Very good, Kashish. Kashish, tum answer mat dena. Somebody else I want it. Koi dusra answer dijiye, please. Someone else. There was one more guy who came in, Anuj had come in,
शायद अविनाश सर का फोन गया होगा लेकिन वापस वो भाग गया. This is what it is. Parents are not looking into this at all. Yes, anybody else, students, for this question? Differentiating y with respect to x, Lena, students. विशाल आ जाइए. विशाल यस सर तुम आंसर दे सकते हो? नो सर. अभी देख विशाल तुम्हारे लिए मैं प्रॉब्लम थोड़ा सा चेंज कर रहा हूँ. रिप्लाई करना रिस्पॉन्ड करना ये आ जाएगा तुम्हें. सिंस तुम आंसर देते हो तुम मेहनत करते हो इसलिए तुम्हारा नाम लिया. आई गेट इट. बाकी तो कोई आंसर दे नहीं रहा. यू एंड कशिश उनकी कशिश को आता है लेकिन नाउ यू कैन गिव एन आंसर. ओके विशाल अभी ध्यान से सुनना. यही क्वेश्चन को मैं चेंज करके y इज इक्वल टू 1/4 x रेस टू 4 देता हूं मैं तो क्या तुमसे होगा ये क्वेश्चन? यस सर. हाँ तो बताओ क्या करोगे. dy बाई डी एक्स तो 1/4 डिफरेंशिएट होगा कि कांस्टेंट रहेगा? सर कांस्टेंट होगा. तो उसे बाहर निकाल दोगे? ओके देन डिफरेंशिएटिंग तुम्हारा क्या है? डिफरेंशिएटिंग x रेज़ टू 4 बाय dx होगा. यस यस इसको वापस सॉल्व करते हैं. 1/4 मुझे बताओ डिफरेंशिएटिंग x रेज़ टू 4 का क्या है? 4x रूट क्यूब. 4x क्यूब पीछे क्या लिखते हो तुम? इनटू dx बाय dx लिखते हो कि नहीं लिखते हो? यस सर. लेकिन वो कैंसिल हो जाता है इसलिए हम नहीं बताते हैं. हाँ या ना? यस सर. अभी x के जगह पे यहाँ पे कौन सा वेरिएबल है बताओ? यहाँ पे कौन सा टर्म है x के जगह पे? टेन टेन x. तो वैसे ही कर लो ना, क्यों टेंशन ले रहे हो? बोलो dy बाई डी एक्स तो क्या 1/4 को तुम डिफरेंशिएट करोगे? कॉन्स्टेंट सर. हाँ देन तुम क्या करोगे? डिफरेंशिएटिंग टेन रेस टू 4x बाई डी एक्स तो ये होगा 1/4. व्हाट इज डिफरेंशिएटिंग 10 रेस टू 4x का फॉर्मूला क्या हो जाएगा सर? 4 tan क्यूब. वेरी गुड. 4 tan क्यूब x इनटू व्हाट? डिफरेंशिएटिंग व्हाट? dx अपॉन dx. हाँ तो x क्या है तुम्हारा? x क्या था यहाँ पे? x 10 root 4 x. हाँ x सिर्फ 10 है ना? 10x है ना? हाँ सर. ध्यान से देखो ये x क्यों हो डिफरेंशिएटिंग x तो कैसे ये tan x होगा? हाँ सर. ओके सर डिफरेंशिएटिंग व्हाट? tan x by dx. क्या ये क्लियर हुआ अभी विशाल? क्लियर हुआ? यस सर. प्लीज द रेस्ट ऑफ द स्टूडेंट्स Kashish, is that clear? Sir, I have done. I have got the answer also. Yeah, very good, Kashish. So, ये क्या होगा? तुम्हारा 4 and 4 will get cancelled. So, can you say that is equal to tan cube x? And मुझे बताओ, what is differentiating tan x? 6 square x. Very good. So, that's your answer. ये तुम्हारा आंसर होगा. स्टूडेंट्स क्या ये क्लियर हुआ स्टूडेंट्स? यस सर. ओके अभी समझ में आया विशाल? हाँ सर. यानी तुम्हें चेन रूल के अंदर tan x के हिसाब से जाना है. डिवाइड बाय tan x और फिर वहां पे तुम्हारा एक tan x आएगा डिफरेंशिएटिंग. एग्रीड? यू कैन कंसीडर इन दैट केस एंड गेट योर आंसर अकॉर्डिंगली. And this is how one students can remember. अभी ध्यान से सुनना, ये एक ध्यान में रखना. जब भी तुम्हें कोई भी tan raised to 4x देता है ना students, उसका मतलब ये क्या है मालूम है? It's tan x raised to the power of 4. उसको टेंशन मत लो.
ये पूरा एक तुम टर्म ले सकते हो रेस पावर फोर यानी इसके जैसे ले सकते हो तुम एक्स रेस टू फोर। तो देखो फोर टाइम्स एक्स रेस टू क्यू तो कहना से ये फोर आ जाएगा टेन एक्स आ जाएगा एंड फोर माइनस वन। फॉर्मूला क्या है स्टूडेंट्स इफ वाई इज इक्वल टू एक्स रेस टू एन डिफरेंशिएटिंग डी वाई बाई डी एक्स क्या हो जाएगा डी वाई बाई डी एक्स क्या हो जाएगा एक्स एन इंटू एक्स रेस टू एन माइनस वन एंड देन फॉर यू पुट इट डी एक्स बाई डी एक्स जो तो कैंसिल हो जाता है जो हम दिखाते भी नहीं। This is what your answer is. क्या ये क्लियर हुआ स्टूडेंट सबको? Yes, there are certain students who have come in late. Okay. I don't know for what reason you all have come in late. Tejas is one of them. Prachi Z is some other one who has come in late. Janvi is the next one who has come in late. I know for what reason you all enter inside late. Students, can I erase this 19th? Yes, sir. Yes, sir. Okay. Now the 21st one, students. Question number 21st. Y is equal to 3 sine square x minus sine cube x. Yes. Ashish completed? Yes, sir. Bolo, kaise karoge abhi? Sir, same using chain rule. Okay, fine. Absolutely good. अभी देखो students, यहाँ पे देखो, 3 sin square x minus sin cube x, you are trying to go for it. तो तुम क्या करोगे यहाँ पे? First of all, 3 is outside, यानी differentiate ये करोगे, differentiating 3 sin square x by dx. First is u minus v method. Agreed? Minus differentiating sin cube x by dx. तो यहाँ पे क्या होगा 3 कांस्टेंट होगा डिफरेंशिएटिंग प्लीज आई एम गिविंग यू ऑल द स्टेप्स ये जो साइन स्क्वायर एक्स है ना उसको मैं साइन एक्स द होल स्क्वायर लिखता हूँ स्टूडेंट्स दैट बिकम्स मच मोर इजीयर और उसको एक वेरिएबल पकड़ लो ना पूरा एक वेरिएबल है ऐसे ध्यान रखो माइनस डिफरेंशिएटिंग साइन एक्स रेज़ टू पावर ऑफ 3 बाय डीएक्स ना यहाँ पे 3 बार आ गया डिफरेंशिएट अभी सोचो ये सोचो स्टूडेंट्स अगर सपोज मैंने पूछा डिफरेंशिएटिंग m रेज टू 2 बाय dx चलो मैंने ऐसा ये सोचो कि sin x इज m स्टूडेंट्स व्हाट एग्जैक्टली इट इज तो तुम्हारा आंसर क्या होगा 2 इनटू m इनटू dm बाय dx स्टूडेंट्स क्या ये क्लियर है हां स्टूडेंट्स डिफरेंशिएटिंग m रेज टू 2 बाय dx तो क्या ये सही है 2 आगे आ जाएगा m रेज टू 2 माइनस 1 dm बाय dx इज दिस क्लियर हाँ स्टूडेंट्स यस सर एग्जैक्टली अभी हम साइन एक्स को एम पकड़ते हैं ना ट्राई टू डू इन दैट वे तो क्या होगा डिफरेंशिएटिंग साइन एक्स होल स्क्वायर तो क्या हो जाएगा सर दिस विल बी 2 साइन एक्स रेज टू 2 माइनस 1 इनटू व्हाट डिफरेंशिएटिंग साइन एक्स बाय डीएक्स एग्रीड माइनस अभी यहां पे साइन एक्स को एम पकड़ और ये क्यूब आ गया तो ये 3 आ जाएगा ना ये क्या हो जाएगा 3 माइनस 1 फ्रेंड्स डिफरेंशिएटिंग y x रेस टू n n इनटू x रेस टू n माइनस 1 वो फॉर्मूला आ गया तुम्हारा तो यहां पे क्या होगा सर यहां पे 3 आएगा sin x रेस टू 3 माइनस 1 इनटू व्हाट डिफरेंशिएटिंग sin x बाय dx क्या ये क्लियर हुआ स्टूडेंट्स सबको Yes, sir. Now solving it for the students. ये तुम्हें क्या मिलेगा 3 to the 6? ये होगा sin x. Students, what is differentiating sin x?
cortex. Very good. This is minus. This is 3 sine. 3 minus 1. So can I say sine square x? Ho jayega ye? What is differentiating sine x over here also? Plus cortex. This is your final answer. Khatam ho gaya. Kya ye clear hua students? Yes, sir. Okay. क्या मैं इसको इरेज कर सकता हूँ? Please, can I erase it? Students, हाँ है ना तो बोलो. Yes sir, erase it. Yes. Just going slightly slower, students. The rest of them, please bear it because there are a few students, 3 students who are joined in new. Even they want to catch up with it. Okay. And I know there are certain students who, why they are remaining absent, why they entered in late, I don't understand that. No problem. I'm coming. Don't worry. वहाँ पे नाम लेके बुलाऊंगा क्लासरूम में. Okay, students, don't worry. List होगा मेरे सामने. तो सबका मैं नाम अभी नोट डाउन करके रखने वाला हूँ मैं. Please tell your parents. Okay. जो जो लेक्चर्स अटेंड नहीं करते, जिसका बुक कंप्लीट नहीं होगा, सबका नाम डोंट टॉक होने वाला है. ओके स्टूडेंट्स, नेक्स्ट वन. और जो सिर्फ एंटरिंग इनसाइड बट नॉट रिस्पॉन्डिंग एट ऑल, फॉर देम आल्सो स्टूडेंट्स, वाई इज इक्वल टू स्टूडेंट्स, इट्स 1/3. इट्स 1/3 tan क्यूब एक्स माइनस tan एक्स प्लस एक्स. Differentiate. Yes, anybody? So taking 1/3 constant and using chain rule to differentiate all the terms. Very good. You will use u plus or minus v method over here, or this will be the product rule. Kya hoga yahan pe? It's plus sign, hai na? So is this multiplication or plus? So you have done multiplication, but there it is plus. Okay, fine. That's only going to go for plus or minus. Okay, Vishal, can you answer, Vishal? Yes, sir, wait, sir. 1 minute. Kashish, are you there, Kashish? Yes, sir. मुझे सेक्शन 3 के सारे प्रॉब्लम्स करो, 24, 25, 26, 27. और ध्यान से करना, एक भी गलत नहीं होना चाहिए. ओके, ट्राई योर बेस्ट. ओके सर. भले भले 1 मिनट ज्यादा लगे, लेकिन सोच समझ के करना. गेट इट करेक्ट इन द फर्स्ट अटेम्प्ट. I feel like मैं सिर्फ 2 ही दिन को पढ़ा रहा हूँ, ऐसा I feel कर रहा हूँ मैं. Lovely, you have stopped answering. Lovely, have you completed for this? No, sir. Why? Can you answer right now if I ask you? I just don't understand perfectly. You solved it and then I understand that is the thing. It's like that. That's fine. Doesn't matter, but you need to try it out now, my dear.
अभी देखो 6 दिन हो गए हैं, तो जो प्रॉब्लम्स मैंने तुम्हारे साथ में किए हैं उसको वापस एक दफे प्रैक्टिस करना चाहिए ना, विदाउट विदाउट रेफरिंग टू द सॉल्यूशंस, लर्न द फॉर्मूलाज, यू कैन डू इट, व्हाई नॉट, यू कैन डू इट। चलो ट्राई करो ये वाला, लवली डिफरेंशिएटिंग 1/3 टैन क्यूब एक्स, इसको कैसे करोगे? और ये मैं एक्सप्लेन कर चुका हूँ, एक्सप्लेन कर सकता हूँ। विशाल को जब एक्सप्लेन कर रहा था तो आई हैड गिवन अ सर्टेन हिंट हाउ टू गो अबाउट विद दैट, तो मुझे बताओ पहले इसी को सॉल्व करो। चलो 1/3 टैन क्यूब एक्स को कैसे करोगे लवली? Knock, knock, Lapi, are you there? Yes, sir. Okay. Lapi, क्यों? देखो अभी one thing, my dear. मुझे बताओ मैं क्या विशाल को ही सिखा रहा था? सबको बता रहा था ना मैं? What were you doing when I was telling? अभी चलो मैं ये लेता हूँ Lapi, listen carefully. 1/3 tan cube x. Okay? तो can I write on this as 1/3 tan x the whole cube? क्या ये clear हुआ? Now, what I assume, you know, let tan x be m. मुझे बताओ Labdi, differentiating ये difficult होगा या differentiating ये difficult होगा? बताओ, ये पहला वाला differentiate tough होगा या दूसरा वाला differentiate tough होगा? First वाला। क्योंकि वहां पे ट्रिगोनोमेट्रिकल टर्म आ गया, इसका आंसर करते तुम्हें, इसका कर सकते हो? कैसे करोगे इसको? कैन 1/3 बी डिफरेंशिएटेड? हाँ Labdi, कैन यू डिफरेंशिएट 1/3? Labdi, कुछ तो बोलो। देख तेरे संसार की हालत क्या हो गई भगवान, कितना बदल गया स्टूडेंट। Yes, anybody else who can answer? Vishal, have you completed? Yes, sir. तो बोलो। आंसर मैच हो रहा है? नो सर। ओके, इसका आंसर दे सकते हो? यस सर। हम बोलिए सर, कीपिंग 1/3 कांस्टेंट, थ्री एम स्क्वायर इंटू तो फिर ऐसे कैसे बोलते हो? नहीं ले लो अपने बेटा, मेरी अनुपाल को क्यों लेके आए तुमने? उनेश, योर माइक इज ऑन, यू आर नॉट कॉन्सेंट्रेटिंग इन स्टडी उनेश। शीशी के दुक्का दे दिए गए साथ में, नहीं दी नहीं तो हार हार कुछ कुछ ले लेंगे, नहीं दी नहीं नहीं मत कर मत कर। लेट माइक इज ऑन, दिस इज अ प्रॉब्लम विद स्टूडेंट्स। यस ओके प्राची, प्राची कैन यू कंटिन्यू फ्रॉम हियर? See, your voice is not coming. What happened? What happened? Somebody said your voice is not coming. What is that? Who's that? Punesh, you are the one? Yes, Prachi. Students, is the audio and video fine with all of you all? Yes, sir. Yes, sir. Okay,
Rashi, you said it that you can do it. You have done. Come on, can you unmute and answer? I'm waiting for you fast. Okay, Vishal, you only continue. Rashi is not replying. Okay, so 3 and 3 will get cancelled. So, yahan pe agar tum differentiate karoge to kya hoga? Isko differentiate karoge to kya hoga? Y is equal to 1 by 3. Ye kya ho jayega? 3 tan square x. What is differentiating tan x? By dx ho jayega. Agreed? Yes, sir. Iske baad mein kya karoge tum? Minus d upon dx 10x plus differentiating x. Agreed? Dx upon dx. हाँ तो ये तुम्हारा कैंसिल हो जाएगा तुम्हें फ्री. ये क्या होगा tan square x. What is differentiating tan x? Sec square x. Again, differentiating tan x, what exactly will be? Sec square x plus 1. Agreed, students? Yes, sir. Okay. Now, how are you going to solve it, students? Can I remove sec square x outside? Plus 1. Agreed? Yeah, try to go for sec square x is equal to 1 plus tan square x. ये तुम्हारा फॉर्मूला ये तुम लोग टेंथ में पढ़ा है कि नहीं पढ़ा स्टूडेंट्स. सेक्स स्क्वायर थीटा इज इक्वल टू 1 प्लस टेन स्क्वायर थीटा स्टूडेंट्स. ये पढ़ा है कि नहीं पढ़ा है? हां स्टूडेंट्स. यस सर. सो नाउ कैन यू सॉल्व इट? ओके, सो इफ यू सॉल्विंग इट, व्हाट एग्जैक्टली विल गेट इट इन दिस केस? दैट विल बी इक्वल टू इंस्टेड ऑफ सेक्स स्क्वायर एक्स, व्हाट एग्जैक्टली कंसीडर विल बी 1 प्लस टेन स्क्वायर एक्स. ओके, suppose if I remove minus 1 over here, is that clear? I'll consider this case. If I remove minus 1 over here, so minus into bracket what? 1 minus tan square x plus 1. So my final answer kya hoga, students? Minus anto hoga. This will be what? 1 minus tan raised to 4x plus 1. Solving it, minus 1 plus tan raised to 4x plus 1. This will get cancelled. What's my answer? Tan raised to 4x. So it's a simple relation. Sec square x is equal to 1 plus. अभी देखो students, मुझे ध्यान से सुनना. यहाँ पे आने के बाद में students, ये देखो, यहाँ पे आने के बाद में तुम्हें जैसा maths आता है वैसे तुम कर सकते हो. जरूरी कि मैंने जो बताया वो ही तुम्हें करना है. Students, you know the formula. Sec square x is equal to 1 plus tan square x. और ये आना जरूरी है. You'll have clear 10th standard. Trigonometry वहाँ पे किया हुआ है. तो कोई student देखो, मैंने क्या किया, मैंने sec square x तो मान लिया. शायद कोई student sec square x को यहाँ पे 1 plus tan square x डाल देगा. यहाँ पे 1 plus tan square x तो भी कोई problem नहीं. तुम्हें final answer tan raised to 4x आना जरूरी है. So when you are trying to solve this question, students, it's 1 by 3 tan cube x minus tan x plus x. So first of all, 1 by 3 is outside. Differentiating tan cube x will be 3 tan square x. Differentiating tan x. Again, 10x, dx, differentiating 10x is 6 square x. Yahan tak aane ke baad bhai, you can solve in different manner. Your final answer is 10 raised to 4x. Is this clear to all of your students?
स्टूडेंट्स क्या क्लियर हुआ स्टूडेंट्स? यस सर. कैन आई इरेज इट? क्या मैं इसको इरेज कर सकता हूँ? वेट सर. ओके. Can I erase, students? Yes, sir. Yes, Kashish, were you able to complete all the questions? Sir, I am on the last questions. Okay. What about you, Yash? Sir, I got the first one, 11th one, and the rest of the one. Sir, actually, my concept about that chain rule and derivation was weak. So you explained it again today. So I understood. Okay. Hello, Yash. Tumhi abhi solve karo. We are doing students abhi section 3 ke questions. Students, now we are going for section 3, page number 38. 24th wala. Okay, y is equal to x ln x. Now what you do? Yes, Yash, hello. Kashish, can you give a hint to him? So what? Can you repeat? Give a hint for this. Can you give a hint? Y is below x ln x. So kya karoge? Sir, product rule. Of course, u into v. Product yes, rule. Yeah, shall we kar sakte ho? Haan, sir. तो बोलो अभी dy by dx क्या होगा? Keeping u constant. यानी x constant. Differentiating ln x upon dx. Y? Yes. Plus ln x. Hmm. Differentiating x upon dx. Okay. So now when you look into it, what exactly consider will be in this case? Keeping what constant you are trying to go for? Second case mein ln x constant, differentiating dx by dx. Students, kya ye clear hua sabko students? Yes sir. Now how you'll do further?
बोलो सर ln x विल बिकम 1 अपॉन x वेरी गुड इतना क्यों टेंशन ले रहे हो बोलो ना आंसर बिंदास आंसर बोलो सो नाउ दिस विल बी x एज इट इज डेरिवेटिव x विल बी 1 बाय x प्लस ln x dx एंड dx विल गेट कैंसिल ये x और x आल्सो विल गेट कैंसिल व्हाट्स आंसर Agreed? Yes, sir. And what is ln x? Can you write ln x in terms of logarithm function? Log e to the base of x. Log of x to the base of e, my dear. Sorry, sir? Log of x to the base of e. Okay, sir, sorry. ओके और इसी को अगर मुझे नेचुरल लॉगरिथम में लिखना है तो कैसे लिखूंगा 2.303 लॉग ऑफ एक्स टू द बेस ऑफ 10 यानी जो तुम लॉग बुक लिखते हो स्टूडेंट्स जब भी तुम आगे जाके फिजिक्स के प्रॉब्लम्स करोगे ना तुम्हारा बोर्ड के हिसाब से वेदर यू आर फ्रॉम सीबीएसई आईएससी या एचएससी बोर्ड तो वहां पे लॉग टेबल्स यूज करते स्टूडेंट्स फॉर बोर्ड्स के लिए प्रॉब्लम सॉल्व करने के टाइम पे तो वो जो लॉगरिथम्स होता है ना स्टूडेंट्स जो लॉग बुक्स दोस आर नेचुरल लॉग्स Natural logarithm students are always to the base of 10, not to the base of e. E is exponential. Always to the base of 10. So e ko 10 mein convert karna ho na. E to 10 mein. So 2.303 log of x to the base of 10. Yani students, ye bhi dhyan mein rakhna. Agar ln x diya hai, to usko exponential mein kaise likhte log of x to the base of e. Isi ko agar to the base of 10 likhna hai, to 2.303 log of x to the base of 10. यानी ध्यान से सुना स्टूडेंट्स लिसन केयरफुली अभी ध्यान से सुना एवरीबॉडी सपोज अगर तुम एडवांस की एग्जाम देते हो और यही क्वेश्चन एडवांस में आता है शायद वहां पे मोर देन वन ऑप्शन भी होता है स्टूडेंट्स तो क्या करते मालूम है ऑप्शन ए देंगे ध्यान से सुना ऑप्शन ए देंगे 1 प्लस एल एन एक्स ऑप्शन बी देंगे 1 प्लस लॉग ऑफ एक्स टू द बेस ऑफ ई ऑप्शन सी देंगे 1 प्लस 2.303 लॉग ऑफ एक्स टू द बेस ऑफ 10 एंड ऑप्शन डी देंगे ln x यानी देखो यहाँ पे कितने ऑप्शन तुम्हारे सही जा रहे हैं ए बी सही गया क्योंकि ए बी है इसी को तुम इस फॉर्म में लिखो तो बी भी करेक्ट आया इसको इस फॉर्म में लिखो तो सी भी करेक्ट आया तो कहने से ए बी सी इज द करेक्ट आंसर ये कौन से क्वेश्चन होते हैं मोर देन वन ऑप्शन करेक्ट जो मेन्स में भी पूछते हैं एडवांस में भी पूछते हैं नीट में नहीं पूछते क्या ये क्लियर हुआ स्टूडेंट्स यस सर ओके महाराष्ट्र सीटी में सिर्फ एक ही ऑप्शंस होता है स्टूडेंट्स और महाराष्ट्र सीटी में नेगेटिव मार्किंग्स नहीं होता है नीट में नेगेटिव मार्किंग्स होते हैं जेई मेंस में नेगेटिव मार्किंग्स होते हैं एडवांस में नेगेटिव मार्किंग्स होते हैं बिट्स में होते हैं ये ध्यान में रखना स्टूडेंट्स क्या मैं इरेज कर सकता हूँ अभी इसको यस सर दो स्टूडेंट्स हुआ जॉइंट एंड न्यू जो जॉइंट एंड न्यू है तुम तुम्हारे फॉर्मूला सामने रखो स्टूडेंट्स यहाँ पे मैं फॉर्मूला यूज कर रहा हूँ शायद तुमने अगर देखा होगा तो जब भी तुम प्रॉब्लम हो तुम एल एन एक्स देखोगे ना पेज नंबर 28 पे फॉर्मूला दिया स्टूडेंट्स तो वहां पे तुम देखो ना डिफरेंशिएटिंग एल एन एक्स को 1 बाय एक्स सामने लिखा हुआ है इसलिए मैंने यहाँ पे 1 बाय एक्स लिखा था ये सब ध्यान में रखना व्हेन यू व्हेन आई एम सॉल्विंग क्वेश्चन स्टूडेंट्स तुम प्रॉब्लम तो देखो लेकिन तुरंत फॉर्मूला शीट के सामने दिखना शुरू करो और फिर कंपेयर करो अरे हाँ ये फॉर्मूला यूज कर रहा है ये फॉर्मूला यूज कर रहा है यहाँ पे तो और तुम तुरंत फास्ट पिकअप करोगे डोंट जस्ट कीप द प्रॉब्लम इन फ्रंट ऑफ यू ये मुझे बोलने की जरूरत नहीं होनी चाहिए थी मैं जब प्रॉब्लम सॉल्व करता तो प्रॉब्लम मैंने लिखा हुआ तुम प्रॉब्लम को ऑब्जर्व करोगे तुरंत तुम्हारा शीट चेंज होना चाहिए बुक का पेज टर्न होना चाहिए फॉर्मूलाज के सामने दैट मेक्स यू टू बी अ बेटर वन ओके 25th Josh, can you give an answer for 25th? Question is, y is equal to ln square x? Sir, same product rule, right? Product rule? यहाँ पे दो variables कहाँ हैं? Sir, change rule. एक सेकंड, एक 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 पंच देना चाहिए. Sir, इधर ही मैं change rule मेरा पता नहीं.
कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं हो, समझ नहीं आता कभी उसने। एक सेकंड यश, मेरे को बता प्रोडक्ट रूल आएगा ही कैसे, मुझे बता। तूने प्रोडक्ट रूल बोला ना यश? यस सर। प्रोडक्ट रूल क्यों बोला? आर देयर टू टर्म्स ओनली वन टर्म? प्रोडक्ट रूल किस इज वन, एन एक्स इज जस्ट वन टर्म, वन टर्म ना। तो उसको उसको इसको ऐसे पकड़ो ना, एल एन एक्स द होल स्क्वायर। Are you getting it? Yes, sir. So that is how we consider. Now when you look into it, how do you consider? अभी देखो ये वाला मैंने क्या बताया था? अभी आंसर सुनना। Y is equal to m square. Students, ये देखो ln को m पकड़ो ना। Simple है, क्यों नहीं सोचते हो? मैंने पूछा, ध्यान से सुनना। Why she said it changed rule? Students, मेरा question है, differentiate dy by dx. यानी everybody once again change rule को समझ लो, please. For the last time, everybody listen. The new students also do take care of this. So, if agar kisi ne pucha differentiate y by x, diya hai expression m, yani tumhe y ko differentiate karna hai with respect to x, lekin hume variable diya gaya hai m, m ka jagah pe yahan pe ln x diya hua hai. To tum kya karo, pehle y ko differentiate karo m se, aur fir m ko differentiate karo x se. Wala chain. एक चेन क्रिएट हुई ना, यानी dy by dm into dm by dx, क्या ये चेन क्रिएट हुआ कि नहीं हुआ? हाँ स्टूडेंट्स, एक टाइप का चेन क्रिएट हुआ कि नहीं हुआ, ये बताओ स्टूडेंट्स, इज दिस क्लियर? यस सर। तो अभी इसको तुम कैसे डिफरेंशिएट करोगे? dy by dx is equal to m square, इसको डिफरेंशिएट कैसे करोगे तुम? तो तुम सबसे पहले क्या करोगे सर? dy by dx will be equal to differentiating m square by dx, है ना? ये देखो मैंने डायरेक्टली लिखा है, लेकिन एक्चुअली ये प्लीज ध्यान से सुनना, मैंने डायरेक्टली लिखा, लेकिन एक्चुअली यहाँ पे क्या आना चाहिए था? प्लीज ऑल द स्टूडेंट्स, दोस्तों आंसर है, यश है, विशाल है, सारे जो आंसर दे रहे हैं, लब्धि, द न्यू स्टूडेंट्स, ये देखो dm square, तो नीचे क्या है? dm है इनटू व्हाट? मैंने क्या किया मालूम, मैंने इसको डायरेक्टली लिख दिया यहाँ पे, डीएम डीएम कैंसिल कर दिया था। अभी देखो इसको सॉल्व करो, इसको सॉल्व करो, व्हाट इज डिफरेंशिएटिंग एम स्क्वायर बाय डीएम? ये तो सिंपल होगा कि नहीं, 2m आ जाएगा, आया ना? हाँ सर। इनटू व्हाट? डीएम बाय डीएक्स, बस। तो ये तुम्हारा पूरा वेरिएबल एम है स्टूडेंट्स। तो देखो डिफरेंशिएटिंग डीवाई बाय डीएक्स इज इक्वल व्हाट? डिफरेंशिएटिंग एलएन एक्स द होल स्क्वायर बाय डीएक्स, यानी y को डिफरेंशिएट करना है विद रिस्पेक्ट टू व्हाट? x। तो तुम y को पहले डिफरेंशिएट करोगे विद रिस्पेक्ट टू ln x, और ln x को डिफरेंशिएट करोगे विद रिस्पेक्ट टू x, एक चेन क्रिएट होगा। ध्यान से देखना, y को डिफरेंशिएट करना है x, तुम्हारा m क्या है? ln x। तो तुम y को डिफरेंशिएट करोगे विद रिस्पेक्ट टू ln x, और ln x को डिफरेंशिएट करोगे विद रिस्पेक्ट टू x, ये तुम्हारा चेन क्रिएट हो गया। क्या ये क्लियर हुआ स्टूडेंट्स आपको? हाँ सर। मैं इसको अगर सॉल्व करूँ तो क्या होगा? सर 2 आएगा। एग्रीड। ln x आ गई। फिर क्या होगा? डिफरेंशिएट ln x अपॉन dx। वेरी गुड। अब देखो अभी अभी कैसे फुट, अभी कैसे आंसर दे रहा? व्हाट इज डिफरेंशिएटिंग ln x का आंसर क्या होगा? व्हाट कैन आई गिव? बोलो। 1/x। 1/x, ठीक है? कशिश को है ना आंसर देने में मजा आती है ना कशिश, है ना कशिश सर? लेकिन आप देने का देते हो देने का देते हो, कशिश तो मेरे साथ में झगड़ा करने के लिए बैठे, देने का देते हो कशिश, सबको साथ में लेके चलना होता है ना कशिश। हाँ कशिश, ये तुम्हारे टीवी पर मैं माइक ऑन करके बोल देती हूँ, कशिश इज द बेस्ट स्टूडेंट ना। तो क्या क्या बोल रहे हो कशिश? सर वो सबको चांस देना रहता है, इसलिए मैं माइक ऑन करके नहीं बोलती, वरना मैं सबके बीच में बोल देती। वेरी गुड। अभी नेक्स्ट टाइम से मैं ऐसा करता हूँ, तुम्हारे मुंह पे सिल्वर टिप लगा के बिठाऊंगा तुम्हें। डजंट मैटर, इट्स गुड दैट यू आर आंसरिंग, इज दैट क्लियर? ओके। Someone said I am the best student, but it's not like that. Everyone is best. Who said that?
I said that. No, no one is best. Everyone is equal. Everyone is equal. Okay. ये किसने पोस्ट किया? लब्धि ने पोस्ट किया होगा, सच्ची बोल, है ना? Okay, no, sir. Okay, fine. Doesn't matter. That's what makes her best, sir. Okay, now all of y'all are good. Students, all of y'all are good. It's only that, see one thing, ek sincerity honi chahiye padhai mein. If you are sincere with your studies, tum regularly formulas revise karo, connect kar sakte ho, to turant aa jata hai. Aur usko practice karna zaruri hai, students. Bhale wo problems ho chuke ho, usko wapas practice karo. Students, ye studies aaj kar rahe ho na, tumhe 2.5 saal tak dhyan mein rakhni hai. Students, agar main tumhe koi 9th standard ko koi problem puch lu abhi, chalo. तुम्हारी 9th स्टैंडर्ड के टेक्स्ट बुक में से ही जो तुमने एसएससी या सीबीएसई या आईएससी के स्टूडेंट्स होते हैं तुम, और वहां से अगर मैंने 9th स्टैंडर्ड का आज मैं अगर प्रॉब्लम पूछ लूं तुम्हें, तो क्या तुम्हें आएगा? आई कैन चैलेंज यू दैट. इवन कशिश आल्सो विल स्ट्रगल. आई कैन चैलेंज यू दैट आल्सो. यानी जो चीज 9th स्टैंडर्ड के अंदर है, आज 2 साल के बाद में उसको वापस रिकलेक्ट करना बहुत मुश्किल होता है स्टूडेंट्स. तो वैसे ही जो तुम आज पढ़ रहे हो, तुम्हें 22 तक याद रखना है. कैसे करोगे? हाँ, कैसे करोगे मुझे बताओ. 23 तक याद रखना है. 2.5 साल के तक तुम्हें याद रखना है. कुछ समझ रहे हो ये पढ़ाई कैसी है? ये टाइम पास नहीं है स्टूडेंट्स. इट्स नॉट अ टाइम पास. इसलिए इसके लिए कंसिस्टेंसी होना जरूरी है. रोज का रोज भले 15 मिनट, आधा घंटा, पौना घंटा, जितना टाइम मिले फिजिक्स को लेके बैठना है. भले वो प्रॉब्लम सॉल्व किए हुए प्रॉब्लम्स वापस सॉल्व करो ना. किसने मना किया है? ट्राई टू सॉल्व दैट. तुम्हें वो तो करना नहीं है. फॉर्मूलाज लिखे हुए तो वापस उसको लिखो. बिना देखे सारे फॉर्मूलाज वापस लिख के बताओ. जब भी तुम ऐसा करना शुरू करोगे ना, टेक इट फ्रॉम मी, थिंग्स बिकम्स बेटर फॉर योर. And I've told you very clearly, students, before making yourself much more stronger in physics and maths, students, go through your 10th standard physics textbook. Go through your 9th standard physics textbook. Jitne formulas hai, usko sare thoroughly revise karo physics ke. Jitne solved problems hai, usko ek dafe wapas solve karo. Na ki usko read karo storybook ki tarah. To tum thorough hoge aage jaake. मैथ्स में भी वैसे ही करना है. 9th का 10th का जितना भी मैथ्स किया, उसके सारे फॉर्मूलाज वापस रिवाइज करो. सारे सॉल्व एग्जांपल्स को लिख के एक दफे. अभी तुम्हारे पास में टाइम है. तुम तुम्हारा शेड्यूल देखो, कितने लेक्चर्स है तुम्हारे वीक में, कितने घंटे तुम बैठते हो आईटेन हब के साथ में. बाकी टाइम क्या कर रहे हो? भजन करते हो, कीर्तन करते हो ना, अरे रामा रामा रामा. उस टाइम पे क्या कर रहे हो? बस टाइम पास. पेरेंट्स पूछेंगे तुम्हें पढ़ाई नहीं करनी है, तो तुम सीधा बोल दोगे कुछ नहीं दिया मामा, नो होमवर्क. सब होमवर्क ही चल रहा है तुम्हारे लिए. तुम्हें सिर्फ होमवर्क चाहिए, होमवर्क, वो भी होमवर्क. दैट इज वाई यू नो टीचर्स स्टूडेंट्स को गधे और गधियों की तरह ट्रेन करते हैं. डाल वो यू नो कोई गधा और गधी होता है ना, उसको सीधा जाने के लिए वो लोड डाल देते ना, उनके ऊपर वजन डाल देते तो वो सीधा चलना शुरू कर देते हैं. इसलिए वो होमवर्क देते. होमवर्क दे दिया तो सीधा नहीं. वाई टू बी लाइक डोंकीज? किसने सिखाया ये सब? अभी स्टूडेंट्स, तुम स्कूल के स्टूडेंट्स नहीं हो. स्कूल लेवल की जो पढ़ाई होगी वो छोड़ दो. शायद तुम्हें पता भी चल गया होगा कि यहाँ पे लेवल ऑफ स्टडीज कैसे आ रहा है, टीचर्स कैसे एक्सप्लेन कर रहे हैं, कैसे चीजें हो रही है. बहुत जन को लगता होगा जमीन आसमान का फर्क है. 10th में हमारे टीचर्स कैसे थे, अभी यहाँ के टीचर्स कितने डिफरेंस है. यू मस्ट हैव एक्सपीरियंस दिस मच मोर क्लियरली बाय दिस टाइम. सो नाउ आउट ऑफ द वे फ्रॉम योर एंड स्टूडेंट्स, यू ऑल सेट एंड स्टार्ट वर्किंग ऑन टू दैट. डोंट वेट फॉर एनीबडी दैट फलाना पर्सन इज गोइंग टू गिव मी होमवर्क, देन आई विल सिट विद होमवर्क. मामा नो होमवर्क गिवन. तो तारक मेहता का उल्टा चश्मा पूरे दिन में वो है ना, फिर कोई दूसरा, फिर तीसरा, फिर फोन पे बातें, फिर नीचे जाना, ये सारे टाइम पास. और फिर जब मेजर टेस्ट की एग्जाम्स होगी, मार्क्स नहीं आएंगे तो बिल फटेगा आईटेन हब पे. मामा बिकॉज ऑफ आईटेन आई एम नॉट एबल टू स्कोर इट. मेरा फलाना स्टूडेंट तो वहां पे जा रहा था, वहां पे मैं स्कोर कर सकता हूँ.
please students don't give any kind of reasons for not scoring. Unnecessary reasons mat do. Mehnat karo. Mehnat karoge to automatically marks aayenge. Nasir bin Sambi, when he asked that, sir, change rule ke andar mera confusion ho raha tha. Did I get slightly wild also onto him? जरा भी गुस्सा किया नहीं, क्योंकि ये जेन्युइन प्रॉब्लम है, शायद सबको ये प्रॉब्लम आती होगी, लेकिन किससे ही विशाल वाज, आई नो विशाल वाज द वन, और यश वाज द वन, यश ही सेड इट सो क्लियरली, डर करके सीधा बोल दिया, लेकिन यश ने बोला, स्टूडेंट्स यश ने बोला कितनों को फायदा हुआ रहेगा. यश ने अपना क्वेश्चन थ्रो किया कि सर मुझे नहीं क्लियर हो रहा है, लेकिन इसके यश की वजह से शायद दो तीन स्टूडेंट्स को और फायदा हुआ होगा. अरे हाँ यार, ये मेरा भी प्रॉब्लम था लेकिन मैंने पूछा नहीं. स्टूडेंट्स, पढ़ाई के मामले में सेल्फिश बनो. बी सेल्फिश एट द कॉस्ट ऑफ स्टडीज. आई डोंट नो व्हेदर योर पेरेंट्स आर लिसनिंग टू मी. मेरे लेक्चर्स तो तुम्हें क्या करने चाहिए मालूम है, हेडफोन निकाल के लाउड साउंड में रखना चाहिए. लेट पेरेंट्स एंड एवरीबॉडी इन टू द होम शुड लिसन व्हाट इज हैपनिंग इन टू विद योर स्टडीज. उनको राइट से सुनने के लिए कि क्या हो रहा है. मैं तो चाहता हूं कि पेरेंट्स बैठे तुम्हारे साथ में, सुबह के टाइम पे चाय नाश्ता लेके वो साथ में पीछे की तरफ बैठे और तुम तुम्हारी पढ़ाई करो. लेक्चर्स के बाद में तुम्हारी बुक खुल के देखे कितने प्रॉब्लम सॉल्व किए या लेटे लेटे लेक्चर्स लिए. पेरेंट्स शुड लिटरली वॉच ऑन टू दैट. और ये हेडफोन्स निकाल के लाउड करोगे ना तो पेरेंट्स सुनेंगे, कोई ना कोई तो घर पे सुनेगा कि ये टीचर ऐसे बात कर रहा है. Be selfish. Don't just lose your studies like that. Entering into your time. Unnecessary not entering. Giving reasons that we have college. Giving reasons unnecessary that network is not fine. Okay. Abhi 26 wala. Y is equal to ln x square. Students, mujhe batao. पहला वाला एन स्क्वायर एक्स था, अभी एल एन एक्स, क्या दोनों सेम प्रॉब्लम है? आर दे सेम? फ्रेंड्स आर दे सेम प्रॉब्लम? सर एल एन एक्स तो होल स्क्वायर हो सकता है ना माय डियर. ये देखो एल एन एक्स के ऊपर स्क्वायर है, ये एल एन स्क्वायर एक्स. ये था प्रीवियस क्वेश्चन. देखो यही टेक्निकल तुम्हें पता नहीं चला था अभी सॉल्व करते समय. ये है एल एन एक्स स्क्वायर, सिर्फ एक्स के ऊपर स्क्वायर टर्म आ रहा है. क्या ये क्लियर हुआ सबको? आर यू गेटिंग इट? यस सर. ये तुम्हें ऑब्जर्व करना है. प्रॉब्लम जब भी दिया जाता है तो डायरेक्टली जंप नहीं मारते. एक एक अगर मैं एक वन इफ आई हैपन टू गिव यू स्टूडेंट्स, इफ आई गिव यू एक्स क्यूब, सपोज इफ आई से 5x cube and if I say 5x the whole cube, दोनों में फर्क है कि नहीं है? ये सिर्फ x के ऊपर cube आ रहा है और ये पूरे term के ऊपर cube आ गया. So that is what a student should keep in mind, the difference between the two. ये previous question था जिसको हमने पूरा m ले लिया. अभी ये देखो, ये differentiating सिर्फ ln x square है. ये तो तुम्हारा simple differentiation का term आ गया. इसको कैसे differentiate करोगे? Yes, anybody wants to try? इसको try करना है? Anybody wants to try? Ask friends. dy by dx is equal to differentiating ln x square by dx. क्यों tension लेते हो? Can I say two? Differentiating what? बस हो गया. What's your answer? So the five is 2 upon x, right? Pardon? So the final answer is 2 upon x, right? No? Absolutely correct. 2 upon x is the final answer. Question is absolutely correct.
Clear, students? Friends, is it clear? Can I move ahead? Yes, sir. Yes, sir. Okay. 27 को कैसे करो? अभी देखो 27 देखो. Y is equal. अभी अभी please अभी अभी connect करना शुरू करो. Root of ln x. यानी अभी तुम क्या करोगे इसको? Root को कैसे लिखोगे? Can I say ln x the whole raised to half? है ना? Root का मतलब root से of. Can I say ये question तुम्हारा पहला वाला था? इसके पहला वाला? Ln x the whole square वाला था. अभी square के जगह पे क्या आया? Half आ गया. क्या तुम इसको solve कर सकते हो? Therefore dy by dx. यानी chain rule होगा. कशिश यस सर हाँ तो बोलो अभी बोलो कशिश क्या होगा सर हाफ इनटू एलएन एक्स वन माइनस हाफ विच इज हाफ इनटू एलएन एक्स माइनस हाफ रेस टू माइनस हाफ एग्रीड यस सर ये क्या होगा हाफ एलएन एक्स रेस टू ये क्या होगा माइनस हाफ And differentiating ln x? 1 upon x. Very good. What is raised to the power of minus half? Root. So what's the final answer? 1 upon 2x into root ln x. क्या ये clear हुआ students? Students देखो ना ln x को m लो वापस m पकड़ो m m raised to n, m raised to n minus 1, तो half minus 1 क्या होगा? Minus half. Half का मतलब क्या हुआ? Root हुआ. Negative को positive में बनाना है, तो students, laws of indices, a raised to minus m को positive में लेना, तो 1 upon a raised to m. देखो, negative को positive में, तो इसको अगर मैं positive करूंगा, तो 1 upon root of ln x आ गया. Into differentiating ln x. क्या ये clear हुआ, students, 27th? Yes, sir. Okay. प्लीज ये जो सेक्शन थ्री के क्वेश्चन है दे आर वेरी इंपॉर्टेंट ये ध्यान में रखना स्टूडेंट्स भूल मत जाना इसको हाउ टू गो अबाउट दिस एग्रीड कैन आई इरेज दिस स्टूडेंट्स इरेज करो यस सर ओके चलो और एक क्वेश्चन देख लो स्टूडेंट्स ये भी इरेज कर दो स्टूडेंट्स इरेज कर दो ये यस नाउ प्लीज नोबडी हैज टू आंसर ओरली यू हैव टू पोस्ट योर आंसर ओके डायरेक्ट मैसेज नॉट टू एवरीवन डायरेक्ट मैसेज ओके लेट्स सी हु कैन गिव द आंसर फॉर दिस प्लीज पे अटेंशन नाउ स्टूडेंट्स क्वेश्चन ये दिया है पहले मैं ऑप्शन दे देता हूँ स्टूडेंट्स ऑप्शंस आर 1 माइनस एल एन एक्स द होल अपॉन एक्स ऑप्शन बी 1 प्लस एल एन एक्स द होल अपॉन एक्स स्क्वायर ऑप्शन सी 1 माइनस एल एन एक्स द होल अपॉन एक्स स्क्वायर And option D, ln x minus 1 upon x square. Okay, these are options diye. Question here, students, if y is equal to ln x by x, my question to you is then dy by dx is. Char options diye, which is the correct answer. सॉल्व करके पोस्ट करना ओरली मत बोलना
Now see, I've got the answer. Okay, Yash has given the correct answer. Very good, Yash. Kashish has given the correct answer. Dhruv has given the correct answer. Dhruv, which one? 32A. There are two Dhruvs. So one Dhruv has given correct answer. Vishal has given the correct answer. Other Dhruv, nahi, my dear. Tumhara answer incorrect hai. Ending with 32A. 32A is correct. Dusra Dhruv jo hai F2. Okay, Lavdi is putting a question mark, but Lavdi, why are you putting a question mark? You're absolutely correct. Swin's answer is C. Guess who wants to answer? Now can unmute. Jaldi se. 1, 2, 3. Bolo. Sir, my question rule. Achha, toh kya answer hai? Sir, taking LNX, taking LNX and constant and differentiating X. By question rule ke andar pehla V aayega na? Haan? Okay, sir, taking X, differentiating LNX. एक पंच देना चाहिए ऐसा है ना, इतना घाई क्यों करते हो? माइनस टेकिंग एल एन एक्स कॉन्स्टेंट डिफरेंशिएटिंग एक्स ओके अपॉन वी स्क्वायर है क्या एक्स स्क्वायर तो सब बोलो ना तो एक्स इनटू व्हाट इज डिफरेंशिएटिंग एल एन एक्स बाय डी एक्स 1 upon x. Very good. Minus ln x, dx and dx will get cancel upon x square. Ye cancel ho jayega, to what's my answer? 1 minus ln x upon x square. Which option is that? C. Hey students, aise puchte examinations. Jo tumhari exams hoge na, IIT and aapke andar aise puchenge. Ye you all are preparing for mains, advance and for NEET in that case, iske liye aise puchte. बोर्ड्स के अंदर कभी ऐसा क्वेश्चन बोर्ड्स के अंदर जो एमसीक्यूज होते हैं ना स्टूडेंट्स पहला पेपर के अंदर वो अगर सपोज 8 एमसीक्यूज है उसमें से 6 थियोरेटिकल होते हैं या 5 थियोरेटिकल होते हैं तीन ही प्रॉब्लम पूछते हैं सीटी के अंदर तुम्हें प्रॉब्लम पूछते हैं सीटी इज डिफरेंट क्या मैं इसको एरेज कर दूं अभी स्टूडेंट्स इज दिस क्लियर ओके Now, students, I wanted to solve this in GFT. Page number 39, exercise 2. Please open your page number 39, exercise 2 of a module. Students, right now I want to solve question number 5. Agreed? Question number 7. Question number 5, question number 7, right now. 5 or 7 solve karke get me the answer. Come on, fast. Jisko pehla answer milta hai will be given a chance to answer. Question diya hai students, y is equal to fifth one diya hai, y is equal to students, root of 4x cube minus 5. पूछा है डिफरेंशिएट डीवाई बाई डीएक्स स्टूडेंट्स तो भाई डीवाई बाई डीएक्स का आंसर निकालना वन हू फिनिशेस प्लीज लेट मी नो अबाउट इट
और स्टूडेंट्स दोनों सॉल्व करना है, फिफ्थ और सेवेंथ। Just post your answer. Don't raise your hand. Don't unmute yourself. Okay. Fifth or seventh, don't know. You getting it? Nobody yet. Then shall I solve it? Kashish has given the answer. This is the answer for which one, Kashish? Fifth or seventh? First answer. Okay. Can you tell me how to do it? Voila. Sir, I have taken chain rule. Sir, my answer is correct. Absolutely correct. You cannot be wrong. Bolo? Sir, using chain rule. Okay. How will you do it? Sir,
root 4x cube minus 5 can be taken as raised to half. So now? Now, sir, this is taken by x raised to n, which is nx and n minus 1. So half into 4x cube minus 1 raised to n minus 1. Yes, sir. And differentiating? 4x cube minus 5 upon dx. Abhi dekho students, the answer is na. Many students block hote honge. Will not be able to clear. Lekin students, तुरंत तुम्हें समझना चाहिए था कि ये जो है ना स्टूडेंट्स वाई रूट ऑफ समथिंग कैन आई टेक दिस एज रूट ऑफ एन. क्यों नहीं सोचते तुम, तुम्हारा दिमाग क्यों नहीं लगाते हो? ये इतना बड़ा 4x क्यूब माइनस 5 को क्या तुम छोटा m नहीं पकड़ सकते थे? अभी देखो तुम्हारा इजी कितना होगा. अगर मैंने ये इक्वेशन दिया तो सबको आता था आंसर. dy by dx स्टूडेंट्स इज इक्वल टू व्हाट? ये क्या है, m रेस्ट टू हाफ है. तो क्या करते थे, डिफरेंशिएटिंग m रेस्ट टू हाफ बाय dx. स्टूडेंट्स हाफ बार आता एम रेस टू हाफ माइनस वन, फिर क्या होता डीएम बाई डी एक्स. यही एम को मैंने दिया, देखो एम के जगह पे क्या आया मेरा 4x क्यूब माइनस 5, डिफरेंशिएटिंग है वापस आ गया ये. स्टूडेंट्स क्या ये रॉकेट साइंस है? हाँ स्टूडेंट्स ये रॉकेट मैथ्स है. एक ही चीज को एक ही आज स्टूडेंट्स आज जितने भी क्वेश्चंस किए मोस्ट ऑफ द क्वेश्चंस के द चेन रूल चेन रूल चेन रूल चेन रूल. मैं सिर्फ आज चेन रूल के ऊपर ही हिट कर रहा था. यू कांट से एट द एंड ऑफ दिस पर्टिकुलर टू आस्क कि सर आई एम नॉट एबल टू गेट चेन रूल, मामा आई एम नॉट एबल टू अंडरस्टैंड चेन रूल. कशिश कितने सारे प्रॉब्लम सॉल्व करे चेन रूल से किए कि नहीं किए? कशिश सुन रहे हो कि नहीं? इसके पहले के सारे मतलब ज्यादातर चेन रूल के ही थे. यस, और आज चेन रूल के ऊपर ही मुझे हिट करना था क्योंकि मुझे पता था शायद स्टूडेंट्स का कहां कहां पे इशू होगा. लेकिन अभी अभी तो इशू हो जाना चाहिए. क्वेश्चंस अभी एग्जामिनेशन होगी तो ऐसे ही प्रॉब्लम्स पूछेंगे वो. अभी देखो इसका आंसर, अभी देखो आंसर क्या होगा, हाफ होगा. ये क्या होगा 4x क्यूब माइनस 5 हाफ माइनस वन, यानी ये माइनस हाफ हो जाएगा. सो इन जीरो का डिफरेंशिएटिंग यू माइनस वी मेथड हो जाएगा. सो डिफरेंशिएटिंग 4x क्यूब बाय dx माइनस डिफरेंशिएटिंग 5 बाय dx. क्या इतना क्लियर हुआ सबको? इज दिस क्लियर स्टूडेंट्स? यस सर. नाउ व्हेन यू सॉल्व फॉर द रेड व्हाट एग्जैक्टली इट विल बी, दैट विल बी इक्वल टू हाफ. अभी देखो ये होगा माइनस हाफ, तो कहने से दिस इज रूट के अंदर, तो इसको मुझे पॉजिटिव लिखना है, तो कैन आई राइट डाउन इन द डिनोमिनेटर 4x क्यूब माइनस 5? व्हाई नॉट, ये है तुम्हारे डिफरेंशिएटिंग 4x क्यूब, तो 4 कांस्टेंट. सो व्हाट इज डिफरेंशिएटिंग x क्यूब? 3x स्क्वायर. dx एंड dx विल गेट कैंसिल, उसको मैं लिखने की जरूरत नहीं समझता. माइनस डिफरेंशिएटिंग कांस्टेंट इज ऑलवेज 0. व्हाट्स माय फाइनल आंसर? Equal to ये 2 1s आ, 2 2s आ, so 3 2s आ, 6 x square upon root of 4x square minus 5. Which option choose with this? D. Friends, D में इसको numerator में ही लिखा है. उन्होंने कैसे लिखा मालूम है? 6 x square 4 x square minus 5 raised to the power of minus half. ऐसे लिखा है. तो ये भी सही आंसर है, एग्जैक्टली सेम आंसर है. क्या ये क्लियर हुआ स्टूडेंट सबको? स्टूडेंट्स इज इट क्लियर टू ऑल ऑफ यू ऑल? यस सर. अभी सेवेंथ वाला, सेवेंथ क्वेश्चन. कोई सॉल्व कर सकता है सेवेंथ वाला? यस सर. सेवेंथ क्वेश्चन क्या है स्टूडेंट्स?
y is equal to root of, same thing, it's 2x square plus y. तो क्या होगा dy by dx, यानी ये होगा 2x square plus 1 raised to the power of half, यानी differentiating 2x square plus 1 raised to the power of half by dx. अभी students कोई बता सकता है other than Kashish? Kashish तुम नहीं बताओगे, कोई दूसरा बता सकता है? Okay. इसको ट्राई करना है एग्जैक्टली सेम प्रीवियस क्वेश्चन के जैसे ही है. इसको एम पकड़ लो ना, अभी इसके बाद में डोंट एक्सपेक्ट कि तुम्हारा अभी इसी के अंदर तुम्हारा टाइम जाना चाहिए. अभी नाउ वी हैव टू गो फॉर डिफरेंट टाइप्स ऑफ क्वेश्चंस आल्सो. नेक्स्ट टाइम अभी ये नहीं करूंगा मैं, अभी वर्ड प्रॉब्लम्स इसके ऊपर शुरू करेंगे, फिर इंटीग्रेशन पे जाना है, चैप्टर भी कंप्लीट करना है. बोले तो तुम क्या करोगे, इसको हाफ को आगे ले लोगे, इसको तुम एम पकड़ते हो तो ये क्या होगा सर, एम रेज टू एन माइनस वन, फिर डिफरेंशिएटिंग ये आ गया सिंपल. ये होगा वन बाई टू, इसको हम वैसे ही रखते हैं, टू एक्स स्क्वायर प्लस वन, हाफ माइनस वन इज माइनस हाफ, ये हो जाएगा डिफरेंशिएटिंग टू एक्स स्क्वायर, ये यू प्लस वी मेथड होगा, बाई डी एक्स प्लस डिफरेंशिएटिंग वन बाई डी एक्स. ये तो वैसे ही रखूंगा टू वन बाई टू, टू एक्स प्लस वन, क्योंकि ऑप्शन में ऐसा कोई है, ऑप्शन में ऐसा दिया हुआ है स्टूडेंट्स, ऐसा ऑप्शन में दिया है, अगर मैं नीचे लेता हूँ तो पॉजिटिव हो जाता है रूट आता. इसको तुम करोगे तो क्या होगा, डिफरेंशिएटिंग यानी टू बार आ जाएगा, डिफरेंशिएटिंग एक्स स्क्वायर इज टू इंटू एक्स प्लस जीरो, ये टू और ये टू क्या हो जाएगा कैंसिल, तो क्या आंसर आया मेरा स्टूडेंट, इट्स टू एक्स एंड ब्रैकेट टू एक्स स्क्वायर प्लस वन रेस्ट माइनस हाफ. व्हिच ऑप्शन शोज मी दैट कशिश? बी सर, आई हैव पोस्टेड द आंसर. वेरी गुड, अच्छा आंसर. Okay, students. The next lecture will be continuing further, students. लेकिन ये ध्यान रखना, please revise your formulas और आज जितने भी problems किए students इसको वापस practice करना है. Same problems, don't worry about that. Okay. Next lectures will be doing some word problems onto this. Okay, students. We'll wind up the sessions, okay? Bye. Bye, sir. Thank you, sir. Bye. Bye, sir. Thank you, sir.